ये बैठा हुआ जी माशाल्लाह। अभी देखते हैं कि इसके नीचे कितने। ये यार ये खतरनाक सीन है इनका। दोस्तों माशाल्लाह चेक करें, ये देखे कितना प्यारा है, बिल्कुल छोटा सा है, एक ही निकाला है। तो अब यार मेल को बैठने देते हैं ऊपर, क्योंकि मौसम थोड़ा सा है ठंडा। आप लोगों को मैं अभी दिखाता हूँ। और ये देखे दोस्तों, अभी ये जो बच्चा है ना, ये बिल्कुल सादा है, ठीक है, बड़ा है थोड़ा सा। लेकिन ये वाला जो बच्चा है ना, ये देखे इसके सर पे थोड़े से बाल उखड़े हुए हैं अपनी माँ की तरह। वो देखिए इसकी माँ की भी यही सेम है।